रखा था मॉड्यूल का 720W50। वैसे तो मैं इसका 2500 से 3000 किलोमीटर के बाद ही सर्विस कराता हूँ। पूरा रिकॉर्डिंग एकदम स्टेबल। हेलो हमारी लिटिल यूट्यूब फैमिली, कैसी है? तो आज हम लोग जा रहे हैं अपने गाड़ी की सर्विस कराने। और मैंने अपने बाइक के इंजन ऑयल के लिए ये ऑयल लिया है, जैसे कि मैंने नेक्स्ट वीडियो में आपको बता रखा था मॉड्यूल का 720W50, जो कि 150 हमारे बाइक के लिए बहुत अच्छा है। और ये मैंने लिया है एक ऑयल फिल्टर। तो गाइस, तो आज हमारी खुशी का सर्विस डे है काफ़ी दिन बाद। वैसे तो मैं इसका 2500 से 3000 किलोमीटर के बाद ही सर्विस कराता हूँ, बट इस बार मैंने लगभग 4000 के अप्रॉक्स चला ही लिया है, क्योंकि टाइम नहीं मिल पा रहा था, इसीलिए सर्विस नहीं हो पाया था। बिकॉज संडे को तो बंद ही रहता है, तो क्या हमको टाइम नहीं मिलता आधा डे। तो आज कैसे वगैरह का हमने टाइम निकाला है और जा रहे हैं सर्विस के लिए। बने रही हमारे साथ। मैं आपको टोटल इसमें सर्विस कॉस्ट बताऊंगा कितना आया है। बाकी तो रहता ही है 1000 से 1500 के बीच कुछ आ ही जाता है। इस बार देखते हैं एक्शन कैमरा के साथ में। आज इसका फर्स्ट सर्विस भी है, तो चलिए फिर लेट्स गो गाइस। ये तो भैया बहुत गंदी लग रही है हमारी खुशी।
गिरता इतना नहीं है भाई, स्पीड चलाओगे तो हाँ गिरता इतना नहीं है। नहीं गिरता है, एकदम स्टेबल पूरा, रिकॉर्डिंग में एकदम स्टेबल। ठीक भैया, धन्यवाद। चाबी लगे? और लगता है। ठीक। लग रहा है गाइस फील तो आ रहा है। स्मूथ लग रहा है, एकदम स्मूथनेस लग रहा है कहीं बेटर। वाह गुड। ये लोग कैमरे की तारीफ भी कर रहे थे वहाँ पर, अच्छा लगा सुन के। वैसे पूछ रहे थे इसके बारे में डिटेल वगैरह, कैमरा गिरता नहीं है वगैरह वगैरह, वाटर प्रूफ है कि नहीं, अच्छा लगता है। वैसे बहुत स्मूथनेस लग रहा है, कहीं मज़ा आ रहा है एकदम तगड़े से। काफ़ी मक्खन माफी फीलिंग आ रहा है एकदम। गाइस संडे को हमारा एक फर्स्ट टाइम रायपुर से बाहर वाला ब्लॉग बनने वाला है, जिसमें अपन महासमुंद के लिए जाएंगे। तो ब्लॉग में बने रहने के लिए मैं आपको बता देता हूँ, संडे मंडे को वीडियो आ जाएगा। तो चैनल ज़रूर विज़िट करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिले। बाकी मज़ा आ रहा है गाइस, एकदम स्मूथनेस लग रहा है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, एकदम फील आ रहा है।